अरे आओ चाचा यार एक ठोकाओ ही। हाँ आई गए बाबू आई थे। आओ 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 एक पकड़ो। अरे यार निचवा क्या करत हो यार कबो नीचा कबो ऊपर खसिया दौड़ाया है यार। तुहार गलती है ना, पता नहीं कौन खांसी हुआ है। एक बनवाओ कहाँ बांधे घर यहाँ कहाँ गए बनाता ही नहीं है वो। वो नहीं बांधे खा यार, ये बांधे खा ये आओ यार तू और तबाह किया हम हम तबाह करे आओ यार। कहाँ गए हो मसाला के पूरे कैसे यार बहुराएगा आओ तू यार तू साफ साफ बताओ कर मरते। अरे हमार गलती ना यार, तो और खसिया तो परेशान कर यार। अरे ये वहाँ उठाई हो बताओ यार, तू तो बहुराएगा एकदम से। कब आओ यार ये कुदनी खसिया परेशान किया है। कुदनी खसिया तो हम कहाँ गए हो चाचा? अकेले अकेले यार छोड़ के भाग गए हो। अरे यार तू वही क्या करा था बहुराएगा ऊपर क्या कहा जाए यार नहीं का हमें लगा था खासन तबाह न रे। जमाई था। हाँ इधर रुक जा एक मिनट है। अरे यार मेरे ऊपर गाँव जगह हम ऊपर आवत रहे ना। अरे तू तो यार पकड़ कसिया हो हम बाप रे बाप। हमरो करी कहाँ गए हो? अच्छा अरे ऊपर पहुँच गए हो यार, बिना सहारा वहाँ कैसे चला गए हो? यार खसिया सा है हम यार। खसिया सा तो एक काम करो, खसिया मारो यहाँ आ जाओ। ये अरे यार ये कहाँ तक गए हो? खसिया आधे काम के हिसाब। रुक जाओ Nope. अरे तू तो बहु कहाँ गए हो? अरे यार तू तो लेटा था काम ना हो पाई, सिर्फ ये तो उड़ाई बिहार से वहाँ। हमारी गलती है यार नहीं कहे माँ। ना हमारी गलती है, नहीं हमारी गलती नहीं हमारी गलती है, नहीं मानो हमारी गलती है। गलती है काऊ कराए यार हमारे काम हुआ वही चुतिया समझा है पागल कहूँ का। अरे यार पागल खड़ा रहा था नाच नहीं कहे यार मूड खराब कर देते थे एकदम से कसम से। मार दे फुट जाए मुड़वा चूतिया। उल्टा हो मर बे यार। कहाँ गए चाचा? ओ चाचा अरे यार खेतों में गाँव साग चुना यहाँ आओ यार। अरे यार घर खाए खाती लाई कुछ। अरे जवान काम करे खो काम करते ना हो यहाँ आओ। वो हुआ करी यार है नहीं वाह करी पकड़। कहाँ गए हो? अरे यार कहाँ गए? वाह हल्ले हुआ है यार। अरे यार काका तू क्या करत यार? ये कोई ना अरे सेक्टिंग वाले का है पागल हो। अरे भाग अरे सब्जी बेचे खो। अरे यार हमारे कमवा क्या कराई? अरे रुक जाओ यार।